हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लॉजिकल टॉक। गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने एसन फार्मास्यूटिकल का एक प्रोडक्ट और लेकर आई हूँ जिसका नाम है ईसा टेस्ट डी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं जो ये ईसा टेस्ट डी है ये एक तरीके का कफ सिरप है। दोस्तों इसमें जो सब में मेन और ख़ास बात है वो ये है दोस्तों कि ये पूरी तरह शुगर फ्री कफ सिरप है, यानी कि डायबिटिक पेशेंट भी इसको यूज़ कर सकते हैं। जिनको भी कफ की प्रॉब्लम होती है यानी खांसी की शिकायत है और उनको डायबिटीज़ भी है तो वो ये सिरप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इसके फॉर्मुलेशन की बात करें तो यहाँ पे देखिए मेंशन है कि इसमें डेक्सोमेथॉर्फेन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनरामिन मैलेट, फिनाइल एफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड, ये सब चीज़ें इसमें मिली हुई हैं। दोस्तों इसके डोजेज की बात करें कि इसको कब और कैसे यूज़ करना है तो मैं आपको बता दूं पहले दोस्तों कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों इसके डोजेज की बात करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं एडल्ट और चिल्ड्रन जो कि 12 साल के ऊपर है उनको 2 टी स्पून लेना है। चिल्ड्रन जो 6 से 12 साल के उनको 1 टी स्पून फुल लेना है और बच्चे जो 2 से 6 साल के हैं उनको हाफ टी स्पून लेना है। और इन सभी को ये अमाउंट जो लेना है वो एक दिन में 3 से 4 बार इसको लेना है। और बेहतर होगा कि अपने डॉक्टर की सलाह लेकर ही आप इसको लें। इसकी स्टोरेज की बात करेंगे दोस्तों तो कूल और डार्क प्लेस पे रखना है, बच्चों की पहुंच से दूर रखना है। और जब भी सिरप लेना है तो इसको अच्छे से शेक करके लेना है। अच्छे से शेक करने से क्या होता है कि दवा की पूरी क्वांटिटी आपको अच्छे से मिल जाती है। इसके साथ जो ये मेजरिंग कैप दिया हुआ है, हमेशा इस मेजरिंग कैप में ही लेके आप सिरप पिए जिससे कि एक्यूरेट अमाउंट आपको मिल सके। दोस्तों आपके सामने जो ये पैक रखा हुआ है ये 100 ml का पैक है जिसकी एमआरपी यहाँ पे देखिए मेंशन है। इसकी एमआरपी 85 रुपये है। ये आपको सभी जगह आसानी से मिल जाएगी, हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल सकती है। दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। दोस्तों ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो और ऐसी ही दवाओं की और सारी जानकारी लेके मैं आपसे फिर मिलूँगी। तब तक अपना ख्याल रखें। गुड बाय।